टू माय चैनल टिप्स बाय नीना। आज 26 दिसंबर 2020 है और इस वक्त मैं रात को ये जो है वीडियो बना रही हूँ और मैंने अकेले में इस वक्त बैठी हुई हूँ टेरेस पे और बॉनफायर को एंजॉय कर रही हूँ। बाकी सब कंबल लेके रज़ायाँ लेकर हीटर के आगे लेटे हुए हैं और मैं इस वक्त जो मेरे नज़दीक ये वेदर बहुत ज़्यादा प्लेजेंट है, इसको मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ। ये देखें, मैं आप लोगों को बॉनफायर दिखा रही हूँ। ये देखें, ओह इट्स लुक सो ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत लग रही है। और साथ में बहुत ही टेस्टी किस्म की जो चाय है जो कि मैंने ख़ुद बनाई है, उसको एंजॉय कर रही हूँ। आप ये और से अगर आपको इस वक्त नज़र आ रहा है तो ये देखिए, स्मोक ही स्मोक है। जो हमारा अर्थ प्लैनेट है, जो हमारा इन्वायरमेंट है, उसके लिए बिल्कुल भी ये फ़ायदेमंद नहीं है क्योंकि इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की गैसेस हैं। जब मैं अगर मैं अपने बचपन को याद करूं तो तब हम कहते थे कि हमें पता भी नहीं होता था कि स्मोक क्या वर्ड है और अक्सर हम कहते थे धुंध आई, फॉग आई, धुंध आई, और हम इसको बहुत इंजॉय करते थे। लेकिन अब क्योंकि बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो गया हुआ है तो इसलिए अब जो धुंध है फॉग के बजाय स्मॉग है, जो कि जिसके हैज़र्ड्स बहुत ज़्यादा हैं, जो हमारी जो हेल्थ है उसके लिए बहुत ख़तरनाक है। वेल वट एवर, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम अपने इस प्लैनेट अर्थ की जो है उसकी सही तरीके से देखभाल कर सकें, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें अपने घरों में, और जो बाहर प्लांट्स हैं उनका ख्याल करें, उन्हें ख़राब ना करें। तो मैं वापस आती हूँ अपनी बॉनफायर की तरफ। जी ये देखें, और ये इस अ कप ऑफ टी जो कि मैं बहुत अकेले अकेले बैठ के पी रही हूँ और इसको एंजॉय कर रही हूँ। इट्स रियली रियली टेस्टी। इस वक्त रात के 9 बजे हुए हैं। ये देखें, जहाँ लाइट्स हैं वहाँ तो शायद आपको थोड़ी बहुत वीडियो नज़र, कुछ चीज़ें नज़र आएंगी लाइट्स की वजह से। ये मेरे टेरेस के जो प्लांट, ये अब चूँकि लग रहा है कि आग कम हो रही है तो मैं थोड़ी सी जो लकड़ियाँ हैं उनको थोड़ी इनकी डायरेक्शन चेंज करूँ ताकि ये जो है प्रॉपर तरीके से जो बॉनफायर है अपना काम कर सके। या वाओ लुक सो नेचुरल। और ये देखें, जो चिंगारियाँ उठ रही हैं। पहले ज़माने में लोग इसी तरह आराम से ख़ानदानों के ख़ानदान मिलकर बैठते थे और वो बहुत ही खुशगवार किस्म का टाइम होता था। और मैं आई एम अ फैमिली पर्सन, मुझे इस जो है ये इस किस्म की चीज़ों के साथ मतलब मैं इनको बहुत इंजॉय करती हूँ। कुछ चीज़ें जो मिलजुल कर बैठने का बहाना बनती हैं, अगरचे मेरे जो फैमिली मेम्बर्स हैं कमरों से निकलने के लिए राज़ी नहीं हैं एंड दे आर मिसिंग दिस टाइम। वाओ, अब ये देखें कि ये जो लकड़ियां हैं ये ज़रा और से देखें, कोयला बन रही हैं। एज एन आर्टिस्ट ये जो सीन है हकीकतन कैप्चर करने वाला है। ओके गाइस, ये देखें जो बॉन फायर है ये धीरे धीरे बुझ रही है। जो लकड़ियां थीं जिन्होंने कोयले की शक्ल इख्तियार कर ली है, और वो देखें ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं।
कोयले की शक्ल में इनकी अपनी खूबसूरती है, और जब आग जलती है, बॉनफायर होती है, तो और वो और मुख्तलिफ तरीके से खूबसूरत लगते हैं। फ्रेंड्स, मुझे इस किस्म की चीज़ें बहुत पसंद हैं, मैं इनको एंजॉय करती हूँ और उनको कैप्चर करना मुझे पसंद है। प्लांटेशन के अलावा इस वक्त जो मैं ये छोटा सा क्लिप आप लोगों के लिए बना रही हूँ, ताकि मैं आपको अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के बारे में भी बता सकूँ कि अगर आपके साथ कोई दोस्त नहीं है या आपके फैमिली मेम्बर्स नहीं हैं, तो आप ख़ुद कैसे इंजॉय कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग कहें जी हम डिप्रेशन में हैं, हम स्ट्रेस में हैं, हम फ्रस्ट्रेशन में हैं कोरोना की वजह से। तो चीज़ें करें मुख्तलिफ़ किस्म की, अपने आप को टाइम दें और इन चीज़ों को इंजॉय करें। ये देखें, जो चीज़ आपको करना पसंद है वो करें आप लोग। ये देखें, अब आसमान की तरफ मैंने अपना कैमरा कर लिया है, या वाव, मेरी जो है चाय तकरीबन ख़त्म होने वाली है। और फिर ये एक जो छोटा सा क्लिप है, मैं जल्द ही इसको आप लोगों की नज़र पेश करूँगी। रियली लुकिंग सो ब्यूटीफुल। थोड़ा सा और करीब में ला रही हूँ, ये देखें, वाव, हिद्दत है, तपिश है, और इस मौसम में यही इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपने मेरे इस छोटे से क्लिप को पसंद किया होगा। मेरे इस जो वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी मुलाकात होगी आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।